आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके टेक्नो स्पार्क गो में साउंड नहीं आ रहा है, आवाज़ नहीं आ रही है, तो ये प्रॉब्लम कैसे ठीक करें। तो इसके लिए फ़ोन में पहले सेटिंग्स ओपन करिए। सेटिंग्स में नीचे आइए, साउंड एंड वाइब्रेशन आएगा, इस पर क्लिक करिए। साउंड एंड वाइब्रेशन में ये वॉल्यूम एडजस्टमेंट में नीचे मीडिया वॉल्यूम आएगा, रिंग वॉल्यूम, नोटिफिकेशन, अलार्म आएगा। चेक करिए, अगर इनमें से कोई आपका वॉल्यूम म्यूट है तो आगे करके स्लाइड करके फुल करिए। तो ये हम आगे करेंगे, फुल करेंगे। नीचे रिंग वॉल्यूम आएगा, इसे आगे करके स्लाइड करके फुल करिए और सेम अलार्म वॉल्यूम को फुल करेंगे। तो इस तरीके से ये सारे वॉल्यूम चेक करिए, अगर कोई वॉल्यूम म्यूट है तो आगे करके इस तरीके से फुल करेंगे। ये करने के बाद अब बैक आएंगे, चेक करिए, फ़ोन को रीस्टार्ट करिए, बंद करके चालू करिए। अब आपके फ़ोन में साउंड आवाज़ आ रही है, बट अगर प्रॉब्लम ठीक नहीं होगी, साउंड नहीं आएगा, तो फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए और सेटिंग्स में नीचे आ जाइए। नीचे आने पर ये सिस्टम आएगा, सिस्टम पे क्लिक करिए। सिस्टम पे क्लिक करेंगे, ऊपर ये सिस्टम अपडेट आएगा, इस पे क्लिक करिए। नीचे ऑनलाइन अपडेट आएगा, इस पे क्लिक करिए। अगर ये सिस्टम अपडेट अवेलेबल आएगा तो नीचे रीस्टार्ट नाउ करके अपने फ़ोन को अपडेट करिए। अपडेट होने में टाइम लग सकता है 10 से 20 मिनट, तो वेट करिए अपने फ़ोन को अपडेट करके। और अगर आपके फ़ोन में अपडेट नहीं आया है तो बैक आएंगे, सिस्टम में ही नीचे रीसेट फ़ोन आएगा, रीसेट फ़ोन पे क्लिक करिए। अभी आएगा रीसेट कैलिब्रेशन पैरामीटर्स, इस पे क्लिक करिए। नीचे ओके आएगा, ओके करेंगे तो फ़ोन का लॉक पासवर्ड पैटर्न डालने के लिए आएगा, तो फ़ोन का लॉक डालिए और आपका फ़ोन एक बार अपने आप बंद होकर ऑन होगा, ऑटोमेटिक रीस्टार्ट होगा और कोई डेटा डिलीट रीसेट नहीं होगा, बस फ़ोन की सेटिंग्स रीसेट होगी। तो ये रीसेट सेटिंग्स करिए और उसके बाद अब चेक करिए आपके टेक्नो फ़ोन में साउंड आएगा। बट अगर फिर भी नहीं आएगा तो आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर इशू है स्पीकर में या फिर आपके फ़ोन में, तो ये आप किसी मोबाइल रिपेयरिंग शॉप पे दिखा सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।